पिस्टन अगर धुआं मार रहा है, ठीक है, मोटरसाइकिल आपका धुआं मार रहा है, तो हेड सिलेंडर बनवाने से पहले, पिस्टन चेंज करवाने से पहले ये मेरी वीडियो लाजमी आप देखें। आपका पिस्टन बगैर डले ही जो धुआं है मोटरसाइकिल का वो कम हो सकता है। वो होता कैसे है इसके। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि हमारा जो सिलेंडर हेड है 70 बाइक का जो हेड होता है 70 सीसी का, उसको फिटिंग करने से पहले आपने एक चीज़ लाजमी देख लेनी है, वरना आपकी जो हेड की आवाज़ है और हेड का प्रेशर और वाल लीक होना ये लाजमी होता रहेगा। आपने ये लाजमी चीज़ें मतलब चेक करनी है, जो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, मेरी वीडियो कंप्लीट देखें ताकि आपको फ़ायदा हो इस वीडियो को देखकर। ठीक है, मसले हाथ में पहले आपको बता देता हूँ गिन के। सबसे पहले मसला क्या होता है, हमारे हेड के वाल लीक होना। दूसरा उसकी सीलें वगैरह, स्प्रिंग, और उसके बाद क्या आता है हमारे रोकर और केम के जो बुश वगैरह और बेरिंग वगैरह जो होते हैं, ठीक है, उन पर बात आती है कि हमारे जो हेड का प्रेशर है। अगर आपकी मोटरसाइकिल भी इस तरह से फॉल्ट अगर कोई करती है, तो आज मैं आपको ये सारे बताने वाला हूँ कि आपकी मोटरसाइकिल का जो प्रेशर है और वाल लीकेज होना, हेड के अंदर आवाज़ आना, और इस तरह का कोई भी मसला मसाले या टैबलेट ज़्यादा आवाज़ कर देना, ज़्यादातर टैबलेट आवाज़ कर रहे होते हैं। तो आपने एक चीज़ मैं आपको इसमें बता दूँ, इस वीडियो में लास्ट में आपको बता दूं, और आपने गौर से सुनना है ये चीज़ें। तो चलते हैं मेन टॉपिक की तरफ, कि मैं आपको जो बताने वाला हूँ उस टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास ये देखिए, बिस्मिल्लाह करता हूँ, तो हमारे पास क्रॉन लिफान की केम है। ये देखें हमारे पास क्रॉन लिफान की केम है। उम्मीद करता हूँ आपको सही तरीके से नज़र आ रहा होगा। तो ये देखें हमारे पास क्रॉन लिफान की केम है, जो कि हमने इसके अंदर लगानी है। ये होता है चाइना की, ठीक है, चाइना की केम होती है। इसे तब्दील क्यों किया जाता है, इसके अंदर फॉल्ट कौन सा आता है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो हमारे पास ये देखें, ये है इसकी पुरानी केम, इस हेड की ये पुरानी केम है। इसको और इन दोनों को आपस में मैच करके ये देखें, ठीक है, ये देखें इनमें और इनमें काफ़ी फ़र्क है। फ़र्क पता क्यों है, ये इसके जो लूप है ना, लूप कहते हैं इसे, ठीक है, इनके जो लूप हैं इसे देखें और इन्हें देखें, ये देखें इनमें कितना फ़र्क है। ठीक है, ये देखें कितना फ़र्क है। वो इसलिए क्योंकि ये जो है हमारी जो पुरानी वाली है, इसके जो लूप है वो घिस गए हैं। ठीक है, और घिसते क्यों हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, ये चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कंप्लीट इस वीडियो में, कि इसको लूप जो है वो घिसते क्यों हैं, और हमारा जो टैबलेट हैं वो ज़्यादा बार बार लूज़ क्यों हो जाते हैं। ठीक है, तो ये देखें हमारा सबसे पहला ये लूप देखें, और दूसरा लूप मैं आपको दिखाता चलूँ। ये देखें दूसरा तो बिल्कुल ही एंड हुआ हुआ है। तो सबसे पहला फॉल्ट टैबलेट जो होते हैं, हमारा टैबलेट हमने टाइट किए, बार बार फिर ढीले हो गए, फिर ढीले हो गए, तो उनका मसला क्या होता है, हमारी केम। ठीक है, ये जो केम के लूप हैं, लूप घिस जाते हैं। ठीक है, मैं आपको रोकर भी दिखा देता हूँ जिनके मतलब टैबलेट लगे होते हैं। तो हमारे पास क्रॉन लिफान कंपनी के, ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कंपनी है ये क्रॉन लिफान। ठीक है, ये देखें हमारे पास क्रॉन लिफान कंपनी के रोकर हैं, माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कंपनी के हैं। जब ये चलते हैं ना, तो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से वर्क करता है। इस तरह से इसके ऊपर ये जो रोकर हैं इस तरह से वर्क कर रहे होते हैं। ठीक है, इस तरह से केम जो है इस तरह से घूम रही होती है। ठीक है, इस तरह से जब यहाँ आती है तो हमारी जो गाड़ी है वो टॉप पर नहीं होती। ठीक है, और जब यहाँ आ जाती है लूप इस तरह से मतलब तब्दील हो जाते हैं, रोकर इधर आके खड़े होते हैं, तब हमारी जो गाड़ी है वो टॉप पर होती है। ठीक है, पिस्टन टॉप पर होता है। तब हमने इस तरह से चेक करना है हमारे टैबलेट में चाल है कि नहीं है चाल। ठीक है, अगर चाल है तो आपने इस तरह से इसे टाइट कर लेना है। जब आप टाइट करेंगे तो आपका टाइट हो जाएगा। ठीक है, 2 दिन चलाएंगे, 3 दिन चलाएंगे, हफ्ता चलाएंगे, उसके बाद यहाँ ये जो जगह है रगड़ खा खा के ये जगह क्या हो गई है, ख़त्म हो गई है। जिसकी वजह से ये देखें, जैसे कि मैं आपको ये दिखा दूँ, जिसकी वजह से है कि इसका एक तो गाड़ी का सबसे पहला प्रेशर कम हुआ। ठीक है, टैबलेटों ने आवाज़ करना शुरू कर दी। ठीक है, ये दोनों मसले लाजमी आते हैं। ठीक है, तो आपने इनका जब ये गाड़ी आपकी फॉल्ट कर रही होती है, टैबलेट बार बार लूज़ कर रही हो, प्रेशर कम हो रहा हो, ठीक है, तो आपने इसकी जो है केम जो है लाजमी तब्दील करनी है। ठीक है, इसकी केम ये देखें माशाल्लाह बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है इस केम का,
और रोकरों का भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। ठीक है, आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताना चाहता था कि अगर आपकी गाड़ी शोर कर रही है या टैबिट लूज़ कर रही है तो क्या फ़ॉल्ट होता है। टैबिट जो लूज़ कर रही होती है उसका ये फ़ॉल्ट होता है कि केम की जो लूप हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है, दूसरा कि जब हमारी गाड़ी में शोर आ रहा होता है, मतलब हेड के अंदर शोर होता है। ठीक है, हमने टाइमिंग चेन डलवा दी, सब कुछ डलवा दिया, उसके बाद भी आवाज़ आ रही थी, तो वो हेड की तरफ से आवाज़ आ रही थी। हेड में क्या होता है, मैं आपको दिखाता चलूँ कि इसके जो पुराने वाले बैरिंग हैं, ये देखें, ये देखें यहाँ बैरिंग, ये देखें यहाँ बैरिंग, ये देखें जाम हो जाता है। यहाँ बैरिंग जाम हो जाता है जिसकी वजह से बैरिंग के अंदर ये देखें चाल आती है, बैरिंग आवाज़ करते हैं और वही आवाज़ आपकी हेड की आवाज़ होती है जो कि आप ख़त्म नहीं कर सकते। ठीक है, जब तक आपने ये केम नहीं डाली। ठीक है, जब तक आपने केम नहीं डाली आपकी आवाज़ जो है ये हेड की ख़त्म नहीं होगी। ठीक है, ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कंपनी के, और इसे लगाने और फिटिंग करने का क्या तरीक़ेकार होता है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले जो है तरीक़ेकार, आपने ऑयल लगाना है इस तरह से। ठीक है, इस तरह से आपने ऑयल लगा लेना है। ऑयल लगा के दोनों बैरिंगों के अंदर, ठीक है, इस तरह से ऑयल लगा लेना है। ठीक है, इस तरह से ऑयल लगाने के बाद आपने इस तरह से बिठानी है केम। ठीक है, इस तरह से हल्का हल्का आपने ज़ोर देना है ताकि आपकी केम अच्छे तरीके से बैठ सके। ठीक है, आपने हल्का हल्का यहाँ चोट लगाना है। ठीक है, इस तरह से चोट लगा के आपने क्या करना है, केम को फिक्स बिठा लेना है। ठीक है, इस तरह से आपकी केम जो है उम्मीद है वो बैठ चुकी है, लेकिन आपने हल्का सा और चोट लगा के चेक कर लेनी है, तसल्ली कर लेनी है। ठीक है, इस तरह से आपकी केम जो है वो बैठ चुकी है। ठीक है, मैं आपको इसके अब जो रोकर हैं वो इंस्टॉल करके दिखाता हूँ कि रोकर किस तरह से इंस्टॉल होते हैं। ठीक है, आपने रोकर देख लेने हैं। रोकर को आपने इस तरह से फिटिंग करनी है। ठीक है, और ये होता है रोकर पिन। मैं आपको इनकी भी कारकर्दगी बता देता हूँ। ये जो है रोकर पिन यहाँ पे लगते हैं। ठीक है, इस तरह से रोकर पिन लगी हुई होती है और रोकर जो है इस तरह से वर्क कर रहा होता है। जब ये पिन घिस जाती है ना तो इनके अंदर भी प्ले आ जाती है इस तरह की जब प्ले आती है, होता क्या है कि हमारी जो रोकर की गूंज है वो भी ख़त्म नहीं होती। ठीक है, तो इस तरह से आपने ये भी लाजमी पिनें तब्दील कर लेनी है अगर आपकी कटी हुई पिन है तो। ठीक है, इस तरह से ये पिन लगानी है। दूसरा रोकर जो है इस तरह से लगा के पिन इस तरह से लगानी है आपने। ठीक है, इस तरह से ये देखें, इस तरह से हमारा जो हेड है वो कंप्लीट फिट हो चुका है। ठीक है, हेड कंप्लीट फिट हो चुका है। इसकी जो पिन हैं आप इस तरह से इन्हें अंदर की तरफ धकेल भी सकते हैं। ठीक है, इस तरह से अंदर की तरफ धकेल लिया। इसके बाद यहाँ आता है हमारे पास ये चिड़िया कवर। ठीक है, इसे चिड़िया कवर कहते हैं। चिड़िया कवर इस तरह से आपने लगा लेना है। लगा के 2 8 के बोल्ट होते हैं, 8 mm के बोल्ट होते हैं, वो इस तरह से आपने टाइट कर लेना है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो पसंद आई होगी। आपको अच्छा एक चीज़ और बताता चलूँ, जो हमारी एक चीज़ रह गई है। हमारा जब भी मोटरसाइकिल धुआं मार रहा होता है ना, तो ज़रूरी नहीं होता कि उसका पिस्टन आप चेंज करवा दें। लाजमी नहीं होता कि आपने उसका हेड खोलना है, वाल चेंज करवा दें। तो ये चीज़ें लाजमी नहीं होती। हमारा जो मतलब कि पिस्टन अगर धुआं मार रहा है, ठीक है, मोटरसाइकिल आपका धुआं मार रहा है, तो हेड सिलेंडर बनवाने से पहले, पिस्टन चेंज करवाने से पहले ये मेरी वीडियो लाजमी आप देखें। आपका पिस्टन बगैर डले ही जो धुआं है मोटरसाइकिल का वो कम हो सकता है। वो होता कैसे है, इसके जो वॉल हैं, हेड के वॉल हैं, वॉलों की होती है सील हो जाती है ख़राब। ठीक है, उस वजह से ही धुआं मार रही होती है। ठीक है, मकैनिक ने सील सही बिठाया नहीं। ठीक है, सील लोकल है, सील हार्ड हो गई
तो भी धुआं आता है। तो इन सूरतों में धुआं लाजमी गाड़ी देती रहती है ना, आता रहता है सिलेंसर की तरफ से धुआं। तो आपने लाजमी नहीं है कि आपने सिलेंडर चेंज कर दिया हो, पिस्टन चेंज कर दिया हो, हेड रिपेयर करवा दिया हो, वाल रिपेयर करवा दिए। तो मेन जो फॉल्ट होता है वो क्या होता है, सीलों में। तो आपने ये काम करवाने से पहले मेरी ये वीडियो लाजमी देखनी है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।